कविता अपने आप में जाकने का एक निश्चल सा अवसर प्रदान करती है अपने अंदर जाकते हुए अपने आदी के साथ अपने अंत की तरफ भी कभी-कभी अनायास दृष्टी चली जाती है आने वली कुछ छोटी कविताओं में शायद दृष्टी वहां तक जाती है जिसके आगे कुछ दिखाई देता है यह शायद नहीं भी देता है पहली कविता लौटने से पहले पलट कर देख रहा जिसे यह ना घर है ना गाउं ना शहर नदी है एक चलती फिरती इसी पर रहा हूं रुकता रुकता चलता चलता किनारे और मजधार के बीच आता जाता अपने अनिश्चे के साथ यह पहली रचना दौरा रहा हूं लौटने से पहले पलट कर देख रहा जिसे यह न घर है न गाउं न शहर नदी है एक चलती फिरती इसी पर रहा हूं रुकता रुकता चलता चलता किनारे और मजधार के बीच आता जाता अपने अनिश्चे के साथ दूसरी कविता पल लौटने का यू आएगा अनायास न सोचा न जाना परब यहां इस आश्वस्ती के साथ कि पूर्ण विरामकर खेल को विलुप्त होना है घुल जाना है अपनी अव्यक्त पूर्णता में मैं अर्पित कर रहा क्रतग्यता पुष्प नदी में इसे दौरा रहा हूं पल लौटने का यू आएगा अनायास न सोचा न जाना पर अब यहां इस आश्वस्ती के साथ कि पूर्ण विरामकर खेल को विलुप्त होना है घुल जाना है अपनी अव्यक्त पूर्णता में मैं अर्पित कर रहा क्रतग्यता पुष्प नदी में तीन क्या अंतर पड़ा मेरे होने से किसी पर क्या अंतर पड़ा मेरे होने से किसी पर छूकर तरंग इस सवाल की देख रहा क्षितिज तक क्या अंतर पड़ा मेरे होने से किसी पर छू कर तरंग इस सवाल की देख रहा ख्षितिज तक चार उत्तर उभरते नहीं छूटते जाते हैं सवाल अब पूछने बताने से परे घिरा हूँ एक आलोकित शून्य में विदा कहने का मोह लिए अंतिम इश्रंखला में पांचमी कविटा सहसा सरसराई शीतल पवन सहसा सरसराई शीतल पवन एक आ एक पूलकित हो उठा मन अनुभवों का अदुबद आंगन है जीवन कह गया अनंत का आलिंगन मिथ्या है मृत्यू शाश्वत है जीवन सुरक्षित मुझमे नाद रहित स्पंदन दो छोटी छोटी रुबाईया बुझ पे तेरा उधार बाकी है सांस में तेरा प्यार बाकी है तूने मुझको भिगोया करुणा से दिल पे उसका शंगार बाकी है मुझ पे तेरा उधार बाकी है सांस में तेरा प्यार बाकी है तूने मुझको भिगोया करुणा से दिल पे उसका शंगार बाकी है दूसरी रुबाई उसके फिर से सुने दूबना मुझको अगर आया नहीं दूबना मुझको अगर आया नहीं जीने का असली खुनर पाया नहीं क्या कहा कैसी कमी सी रह गई क्यों उसके होने का असर चाया नहीं ये रुबाई दूबना मुझको अगर आया नहीं जीने का असली हुनर पाया नहीं क्या कहा कैसी कमी सी रह गई क्यों उसके होने का असर चाया नहीं झाल झाल